10,000 हाथियों में जितना बल होता है उतना बल एक दिग्गज में होता है, दिशा के हाथी में। और 10,000 दिग्गजों में जितना बल होता है उतना बल इंद्र के ऐरावत हाथी में। और 10,000 ऐरावत में जितना बल होता है उतना बल एक इंद्र में। और 10,000 इंद्र में जितना बल होता है उतना बल हनुमान जी की इस छोटी सी उंगली में।